रहता है? यहाँ पे नहीं रहता अच्छा है। इसलिए यहाँ पे नहीं लगा है। सुन ले, इसलिए लग गया मतलब यहाँ पे नहीं रहता है उसके बाल कम नहीं कर देगा मेरा। और यहाँ पे भी नहीं अच्छा रहता बाल है। इसलिए लगा, मेरे बाल कम कर दो पहले, अच्छे से करना, ठीक है। छोटी ना बूबू निकला। वो निकला उसमें, दिखा। अरे थोड़ा निकाल तो निकाल तो निकाल। अरे बाप रे, कितना छोटा पापा डेली कम नहीं करते लग रहा है ना। निकला रे। और निकाल निकाल। ओ निकाल दो बेटा, सारा निकाल दो, निकाल दो निकाल दो। पीछे घुसा देंगे। ए, इसे घुसा दे वापस। हाँ ए ऐसे नहीं करो। घुसा दिया। ए काट, मुझे काटेगा। ये दे दो। वो निकला। अब वो जू क्या पीता है? ब्लड ब्लड पीता है। हाँ, क्या पीता है मुझसे बोलो। ब्लड ब्लड का कलर कैसा होता है? ब्लड का कलर कैसा होता है? रेड रेड। वेरी गुड। और मॉस्किटो क्या पीता है? ब्लड हाँ, बहुत पता है चिकलू को। कैसे काटता है मस्कीटो? इससे। और छोटा नहीं है। और छोड़ता छोड़ता नहीं। भी नहीं है। अच्छा तो फिर कैसे भगाते हैं उसको? कैसे भगाते मॉस्किटो को? ऐसे से वैसे किससे मारते हैं उसको? वो बुद्ध से वैसे चोट लगी। चोट लगी। मस्कीटो कैसे मारते हैं? ऐसे अच्छा, मॉस्किटो को किससे मारते किससे हैं? मारते हैं मस्कीटो? रैकेट से रैकेट से। आवाज कैसे करते हैं? एक बार फिर से बताना कैसे आवाज करता है? ये आवाज कैसे करता है ना? रैकेट से जो मस्कीटो मारते हैं कैसे आवाज करता है? नो, ए, चोट वही- लगेगी वही वैसे ना नहीं बात। करते, गंदी बात। चलो तुमको जो फुर्सत ज्यादा तो कम करो। अच्छा बाबू मेरा पैर ना आज गर्म पानी में सेकना है, दर्द दे रही, ठीक? तो गर्म पानी में डालूं क्या पैर? हैं? डालूं क्या? तो दबा दो फिर। नहीं उसके लिए क्या करना पड़ेगा? नहीं ठीक करने के लिए बोलो। चलो दबाना पड़ेगा। हाँ, दबा फिर दो, दबा दबा दो। दो, दबा दो। दबाओ। आपको पैर लगता है डालना पड़ेगा पानी, बाबू नहीं दबा रहा पैर। क्यों लगा रहा है? तेल तेल। अच्छा वाह। तेल दे हाथ धो लीजिए। तेल दे इसलिए हाथ धो लीजिए। ए, हैंड वॉश करने का बहाना इसको मिलता। चलो आओ, तेल दे और थोड़ा दबाओ। तेल लगा है, देख रहे? तेल दे इसलिए हाथ धोने जा रहा हूँ। तेल दे तेल लग गया है इसलिए हाथ धोने जा रहा है। तेल लगा तो क्या होगा? इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ। यहाँ पे तेल लग गया। यहाँ पे और थोड़ा और दबा दो, नहीं तो पापा अभी गर्म पानी में डालेंगे पैर। ये तेल लग गया। गर्म पानी पैर डाल के नहीं दबाया ना, ठीक? ये पैर लग गया इसलिए जा रहा हूँ। अब पापा का सिर दर्द भी हो रहा है।